ले आओ, कहाँ रख दिया? अरे कहाँ भी है दिखाओ। चल ले। ये करो पीछे, ये वहाँ दिखाई दे रहा है तुम? कैमरा तुम्हारा इधर नीचे लाओ थोड़ा। हाँ, ये रखा है। ये चलने दे थोड़ी देर। वीडियो कहाँ लगाया है? ना दो नहीं, जूम करके देखते रिकॉर्ड करना होगा। चोक ला उठा अलमारी में निकाल के। वेल्डिंग से इसको निकालेंगे क्या? नहीं, एक इसके ऊपर मटेरियल लगा देंगे जिसको पकड़ने में आसान हो। नहीं, हीट की वजह से टूट जाएगा। हाँ तोड़ रहे हैं, देख लेना। टूट जाएगा तो उसका हेड निकल जाएगा। तो वही फंसा रहेगा। चीज़ तो मार दो यार। मैं क्या कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा हूँ, तुम किस सारे तुम्हें बताऊँगा सारी बात में। क्यों भाई? इसे मैं व्हाट्सएप पे डालूँगा, उस पर नेट पे। तुम नहीं समझते? ले ले जल्दी काट इसे। काटनी की वीडियो बनती है, उस पर गिरेगी यूट्यूब पे। अच्छा ये हाँ और चल कोई बात नहीं, डल जानते न डाला भी यूट्यूब पे। हाँ अभी डाल रहे हैं। हैंड स्क्रीन ले काट जल्दी। ठंडी ला करके छोड़ दो, ठंडी ला अनुज, ला ठंडी करके बस। ले भाई, अब तू मेरे पड़ेगी। ठंडी ला करके एक ही कहीं तो बचना है, अरे सामने से बनाओ, दूसरा कैमरा देता हूँ, उससे बनाओ। लो इससे बनाओ, हाथ पे लगेगी। जो तुम बनाओ अपने से बनाओ तो। इसमें वहाँ जलेगी तो दिखेगी। ऐसे नहीं दिखता।
अपलोड करने के लिए पहले तो चैनल क्रिएट करना पड़ेगा। हाँ, यूट्यूब पे एक चैनल बनाना पड़ेगा। अच्छा, कपड़े पहनते का भी। ये मेरे पास ना होंगे, इधर वेल्डिंग में आऊंगे अभी। ये जब बनने क्यों भाई? और क्या? तो ये नहीं पता क्या कर रहा है तेरा गुरु जी? एप्रन पहन रहा है। अच्छा, क्या बोलेगा? ये चाहिए? भैया पकड़ो से खड़े हो यार ऐसा। एक बच्चा पकड़ेगा और पीछे हो जाओ, तुम पकड़ो वैसे नहीं पकड़ लो। चश्मे दे दो भैया को, पकड़ लो। चल वो है ना कैमरा है, वो फोन है तुम पर। लाइट दिखाओ जरा, लाइट दिखाता हूँ। लाइट दिखाओ। सारे जला लो अपने अपने। चश्मा और लगा लें। तो पैरों में अंधा कर होगा होगा। ठीक है ना, तो ये कुछ दे रहा मुझे भी। अरे मेरे काम तमाम है। गुरुजी वीडियो बहुत लंबी हो जाए, कोई देखने का भी ना हो। 3 घंटे क्यों नहीं चाहिए? अभी डारा काम ये जो कहीं काम करता है। कर रहा हूँ सब जुगाड़बाजी कर रहा हूँ। तू आंखें बंद कर लियो। दिखा भैया दिखा। ये करना है, पकड़ के रखना है केवल। बंद कर ले। भागो को यार, देख नहीं रहा मुझे। नरेंद्र चिपिंग हमर खराब की इंजन है, चिपिंग हमर इसलिए हम आराम से वेल्डिंग करा पा रहे हैं। लेकिन ये सही इंजन होता तो वेल्डिंग इतना ईजी नहीं होता। तो इसके लिए प्रॉपर पैकिंग लगानी पड़ेगी। क्यों? अगर वेल्डिंग वो है उसमें चली गई, मेटल अगर उसमें चली गई तो पूरा सिलेंडर के अंदर वो दिक्कत कर देगी। ध्यान रखना है ना। ये खराब है कि हम कवर नहीं कर रहे उसको। खराब है तो खराब ही हमें खोलने का मतलब। उसके लिए फिर प्रॉपर फील्डिंग लगाएंगे, उसके बाद उसको करेंगे। थोड़ा पानी दे अच्छा जो गिले करिए तो तुम करो थोड़ा पानी लिया। अरे इसमें लिया था ना यार, तो गिलास पानी पीछे ऐसे खोलने में जरूरी नहीं है हमारे पास।
का पानी दे दे यार। पानी लाए तो थे कहाँ गए? यार सुनते नहीं यार तुम लोग यार। क्या जल्दी बेटे थोड़ा सा लिया ना उसमें देते गिलास। अरे वो जल्दी लिया एक बार गिलास में लो। लिया बेटे। गिलास वहाँ रखा है तुम्हारे मुसलमान अच्छा है मजा करता है इसमें लिया। तो बोतल रखी है यार बोतल ये रखी है। क्या रखी बोतल भैया रखी ये बोतल चल गया अरे खोलना है चल के निकल गया ना। सब खुल जाएगा तभी चल गया ना। हाँ चल गया तो खुल जाएगा खैर। ये तो प्लास्टिक खुल जाएगा दूध में से चल तो गया। अब सारा घर में खोल लूँगा तो जगह ही नहीं है इसमें। बात तो ये है नहीं ये ऊपर होता तो ज़्यादा 2 सेकंड में खुल जाता है। खुल गया साहब गिलास लेके से भैया खुल लगा रहा हूँ गिलास नहीं है ये दिखा मैं थोड़ा सब हुआ है इधर दिखा मेरा आया था मेरा फोन